बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये मेरे पास आज एक HP का लैपटॉप है और इसमें जो प्रॉब्लम है वो ये है कि ये नो पावर में मदरबोर्ड है। एक्चुअल में क्या हुआ है कि ये एक दुकानदार ने हमें दिया है लैपटॉप, पहले दिया था कि इसे डीअसेंबल कर दें। उन्होंने हार्ड ड्राइव चेंज करनी थी, मैंने इसे डीअसेंबल करके उन्हें दे दिया। हार्ड ड्राइव चेंज की, उन्होंने खुद से असेंबल किया और उसके बाद इसे ऑन किया, लेकिन ये ऑन नहीं हुआ। तो हमारे पास बेचा है उसके बाद उन्होंने। तो मैं ये 360 लैपटॉप है HP में और कोई लेटेस्ट मॉडल है। और मैं आपको मॉडल दिखाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन यहाँ पे शायद लिखा है या नहीं। चलें, खैर मैं इसका बोर्ड का जो आपको पार्ट नंबर है वो चेक करवा देता हूँ और इसके बाद प्रॉब्लम बताएंगे और उसका फिर आपको सोल्यूशन भी बताएंगे। इसका जो पार्ट नंबर है वो यहाँ पे लिखा हुआ है जी 14269-1। ये इसका पार्ट नंबर है मदरबोर्ड का। तो उसमें पावर प्रॉब्लम है, नो पावर की। और जैसे ही हमने मदरबोर्ड को डीअसेंबल करके डायग्नोज किया तो मुझे यहाँ पे एक जो आईसी है वो हीट अप होते हुए दिखा है। मैं अभी आपको वो चेक करवाता हूँ। मेरे पास कोई टेम्परेचर मापने वाला आला तो नहीं है कि मैं आपको वो दिखा सकूँ, लेकिन मैं उस आईसी पे थोड़ी सी आपको पेस्ट लगा के ज़रूर दिखाऊंगा, जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हाँ भाई जो आईसी है वो हीट अप हो रहा है। तो मैं यहाँ पे इसको डीसी जैक लगाता हूँ। डीसी जैक लगाने के बाद यहाँ पे एक आईसी पे मैं थोड़ी सी पेस्ट लगा देता हूँ। मेरे ख्याल से यही आईसी है इसका जो हीट अप होता है। पेस्ट आप क्लोज करके दिखाते हैं आपको कि आईसी की क्या कंडीशन होती है। देखें कितनी स्पीड के साथ इसने आईसी ने इसको मेल्ट कर दिया है जो पेस्ट थी उसे। तो अभी ये जो आईसी है वो मेरे ख्याल से 3 वोल्ट की आईसी है। इसका मुझे एस्टिमेटिक भी नहीं मिला बिना फिक्स से, बहुत ज़्यादा हीट अप कर रहा है। तो 3 वोल्ट की आईसी अगर शॉर्ट हो जाती है तो उसमें अमूमन जो 2-3 चीज़ें कॉमनली शॉर्ट निकलती हैं। एक तो वो आईसी ही ख़राब हो सकती है। सेकंड, आपका अगर आईओ कंट्रोलर है वो भी शॉर्ट हो सकती है, जो कि आपको नज़र आ रही है। आईओ कंट्रोलर ये भी शॉर्ट हो सकती है। और थर्ड जो है वो इसका सीपीयू शॉर्ट हो सकता है। खैर आईओ कंट्रोलर भी चेंज हो जाएगी और आईसी भी रिप्लेस हो सकता है, लेकिन अगर सीपीयू शॉर्ट हो जाए तो मतलब आप गए काम से। तो इसका मैं अगर आपको वैल्यू चेक करवाऊँ, इन्फिडेंस चेक करवाऊँ कॉइल की, तो वो मुझे नॉर्मल दिखी, जिससे एक बात की तो तसल्ली हुई कि जो सीपीयू या आईओ कंट्रोलर है वो दोनों ठीक है। मैं अभी आपको चेक करवाता हूँ यहाँ पे, और कोई इन्फिडेंस नहीं दिखेगी, ठीक है। और इस तरफ भी कुछ भी नहीं है। तो एक तरह से ये आईसी ख़राब है। अब ये आईसी ख़राब है तो हमें कैसे पता चलेगा यहाँ पे कौन सा आईसी लगेगा? यहाँ पे ये भी एक जो प्रॉब्लम वाली बात है। तो इसके लिए मैंने आईसी का जो नंबर है वो इसके ऊपर लिखा हुआ था। मैं आपको दोबारा से रीड करके सुना देता हूँ, शायद मुझे अब ठीक से दिखे नहीं। इसके ऊपर जो लिखा हुआ था, मुझे एक सेकंड ज़रा मैं देख लूँ इसे, अगर मुझे नज़र आ जाए तो। हाँ, MS5 और इस तरह हाँ आगे कुछ लिखा हुआ था MS5F, यहाँ इस तरह का कोई नंबर था। तो जो MS5 है तो इसका मतलब ये है कि ये BQSY8208BQNC है। मैं आपको ऊपर दिखा देता हूँ यहाँ पे, क्योंकि MS की कोडिंग में जितने भी, ये भी MS5 की कोडिंग में SY8208BQNC, और यहाँ भी अगर MS5 है इसके ऊपर भी लिखा हुआ है तो ये भी SY8202BQNC है। मेरे पास इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के नंबर जो हैं वो पड़े हुए हैं, और मेरे पास ये जो आईसी है ये अवेलेबल है जिसके ऊपर मार्क नंबर लिखा हुआ है MS30B। ये मेरे पास अवेलेबल है, और ये भी अगर इसकी आप नीचे देखें तो SY8208BQNC, मतलब दोनों आईसी सेम है, हम इन्हें आपस में रिप्लेस कर सकते हैं। तो मेरे पास ये देखें, ये दोनों आईसी जो हैं वो रिप्लेस हो सकते हैं। इसकी जो मतलब पार्ट नंबर है वो दोनों मिलते हैं। ये दोनों एक ही आईसी हैं। इसके अलावा इस सीरीज़ में और भी काफ़ी सारे पार्ट नंबर हैं, लेकिन आईसी एक ही होता है। तो मुझे फर्स्ट ऑफ ऑल इस आईसी को रिप्लेस करना पड़ेगा। रिप्लेस करके इसे चेक करेंगे कि ये प्रॉब्लम जो है वो हमारी रिजॉल्व होती है या नहीं। तो मैं एक आईसी यहाँ से ले लेता हूँ।
और मैं आपको एक बात बता दूं कि हम ये जो आईसी हैं वो सेल भी करते हैं। अगर आपको इन आईसीज की ज़रूरत है, आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपको बेस्ट प्राइस दें और बेस्ट सर्विसेज और ओके कंडीशन के जो आईसी हैं वो दें। क्योंकि क्या होता है कि अब जो आईसी हैं वो पॉलिश भी आते हैं मार्केट में, वो पॉलिश हुए होते हैं, जो बायर है उन्हें पता नहीं होता, तो वो सस्ते करके तो खरीद तो लेते हैं, लेकिन बाद में उनके वो आईसी किसी काम के नहीं रहते। तो मैं इनमें से कोई एक निकाल लेता हूँ। पहले मैंने कहा नंबर एक मतलब फिर से कंफर्म करता हूँ। आईसी को इस्तेमाल करने से पहले मैं इसकी अच्छी तरह से सोल्डरिंग करूँगा ताकि इसके पैड जो है वो ठीक तरह से पीसीबी के ऊपर बैठ जाएं। जितने पॉइंट हैं इनको अच्छी तरह सोल्ड करें ताकि आईसी को लगाते वक्त फिर आपको किसी किस्म की प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये बहुत आसानी के साथ जो है वो मदरबोर्ड के ऊपर बैठ जाएगा, लेकिन सोल्डर जो है वो अजाफी भी नहीं होना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि जैसे आप इसे बिठाएं ऊपर तो ये आईसी जो है वो आपस में नीचे से पैड जो है वो आपस में जुड़ जाएं, इसलिए ज़्यादा सोल्डर भी नहीं लगाना आपने। जो अजाफी सोल्डर है वो मैं इससे उठा लेता हूँ। लें जी, एक मरतबा मैं आईसी को क्लीन करता हूँ और साफ़ करने के बाद इसे मैं मदरबोर्ड के ऊपर प्लेस करता हूँ। यहाँ से मैं इस आईसी को निकालने के लिए पहले थोड़ी सी फ्लक्स लगाता हूँ। आईसी को निकालते हैं, फिर ऊपर नया आईसी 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 लगाने और उतारने के लिए जो फ्लक्स है वो अच्छी इस्तेमाल करें, क्योंकि इससे बोर्ड जो है वो कम टेम्परेचर में जो कंपोनेंट है वो जल्दी मेल्ट कर देता है और जलने का ख़तरा जो है वो बहुत कम होता है मदरबोर्ड के। जो फ्लक्स पेस्ट अच्छी मिलती है वो इतनी महंगी भी नहीं है। अगर आपका 2000-2500 रुपये में एक साल निकल जाता है तो मेरा ख्याल है कि आपको कर देना चाहिए। इससे आपका टाइम बचेगा, बोर्ड के जो डेड होने के चांसेस हैं वो भी कम होंगे। मैं इसे निकाल लेता हूँ आईसी को, और बोर्ड के डेड होने के चांसेस भी कम होंगे और आप काम भी बहुत सफाई से करेंगे। तो अगर वो कौन सी पेस्ट है इसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड की हुई है। मैं इसका ऊपर आई बटन में लिंक दे देता हूँ या नीचे डिस्क्रिप्शन में आप इसका लिंक देख लीजिए। वहाँ से आप वो वीडियो देख के जो फ्लक्स पेस्ट है वो चूज़ कर सकते हैं कि आपको कौन सी फ्लक्स पेस्ट अच्छी रहेगी। मैं इस वक्त माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल नहीं कर रहा। आई होप कि आईसी जो है वो बहुत अच्छी तरह से बैठ गया होगा। तो एक मरतबा मैं इसे देख लेता हूँ, चेक कर लेता हूँ कि आईसी में कोई प्रॉब्लम तो नहीं लगने में। तरह यहाँ पे प्लेस हो गया, और मैं अभी इसका इंतज़ार करूँगा बोर्ड का जो टेम्परेचर है वो थोड़ा सा नॉर्मल हो जाए तो फिर इसे चेक करेंगे। आईसी जो है वो रिप्लेस हो गया है और अभी हम इसे चेक करते हैं कि प्रॉब्लम जो है वो फिक्स हुई है या नहीं। अगर प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती तो इसका नेक्स्ट प्रोसेस क्या होगा वो देखते हैं। मैं यहाँ से इसे पावर प्लग करता हूँ। सेम कंडीशन है और आईसी फिर से हीट अप हो रहा है। अब आईसी हीट अप हो रहा है तो इसका मतलब फिर ये हुआ कि जो पहले आईसी था वो भी इसका शॉर्ट नहीं था। तो मैं इसकी डाटा शीट देख लेता हूँ इंटरनेट से और इसकी वी रेज की पिन ढूंढता हूँ कहीं वी रेज की पिन शॉर्ट तो नहीं है, क्योंकि मेरे पास इसकी डाटा शीट नहीं थी और एस्टोमेटिक नहीं था तो मैंने डाटा शीट पर भी नहीं देखा। तो यहाँ पे ये मेरे पास एक छोटा सा यहाँ पे इसकी पिन नंबर 5 जो है वो एलडीओ किया, तो मैं भी पिन नंबर 5 देखता हूँ कि वो कौन सी इसकी यहाँ पे 1 2 3 4 एंड 5 5 पिन जो है इस कैपेसिटर के साथ लगी हुई है। तो मैं इस कैपेसिटर के साथ
प्रोब को लगा के देखता हूँ कहीं ये पिन तो शॉर्ट नहीं है, क्योंकि इसकी जो कॉइल थी वो बिल्कुल ठीक थी, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं दिखी हमें। एक पिन तो ग्राउंड है, वो तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे शॉर्ट नहीं दिखा रहा हमें जी। एक मरतबा दोबारा से चेक करना पड़ेगा। ये भी शॉर्ट नहीं है, ये भी नहीं है, तो मैं अभी इसकी जो कॉइल है वो रिमूव करके देखता हूँ मदरबोर्ड से एक मरतबा, कहीं तो कुछ शॉर्टेज है ना। मैं एक मरतबा इस पे 3 वोल्ट इंजेक्ट करके देखता हूँ इसकी वीरेज 3 वाली पिन पे कि क्या होता है। कुछ भी नहीं है। चले मैं एक मरतबा इसकी कॉइल उतार के देखता हूँ। इसकी जो कॉइल है वो हमने उतार ली है। उतारने के बाद मैं इसे चेक करता हूँ मदरबोर्ड में लगा के कि अब ये हीट करता है या नहीं, और उसके बाद हम इसके वीरेज 3 के जो एलडीओ के वोल्टेज हैं वो भी चेक करेंगे। उससे हमें एक बात का तो अंदाज़ा हो जाएगा कि हमारा आईसी ठीक है या नहीं। अगर फिर भी गर्म हुआ तो इसका मतलब है कि हो सकता है ये आईसी शॉर्ट हो या वीरेज की लाइन में कोई लिटिल बिट लीकेज हो, लेकिन जैसे लोड पड़ता है तो वो फुल शॉर्ट दिखा देता है इस आईसी को। तो मैं इस मरतबा से पावर देता हूँ इसे यहाँ से, जिसे जैक लगा दिया है, यहाँ से इसे पावर देंगे। पावर देने से ये बोर्ड जो इस वक्त नॉर्मल एक्ट कर रहा है, आपको डीसी पावर सप्लाई पे अगर दिखाएं तो ये देखें, लेकिन यहाँ पे 200 के आसपास मिली एम्पेयर हो जाते थे जब ये शॉर्ट की कंडीशन में था। तो अभी मैं यहाँ पे ऐसे दिखाता हूँ, ये भी हीट अप नहीं हो रहा, और ये बहुत लाइट सा हीट अप हो रहा है, बिल्कुल बहुत थोड़ा सा हो रहा है, लेकिन थोड़ा सा हीट अप हो रहा है, लाइट सा हीट अप हो रहा है ये। तो खैर मैं इसके जो वीरेज 3 वोल्टेज हैं वो चेक करता हूँ कि वो भी ये ऑन करवा रहा है या नहीं। 3 वोल्ट वीरेज जो है वो ये दे रहा है, और ये हीट अप कर रहा है अभी, लेकिन एम्पियर बहुत ही कम ले रहा है। तो मैं एक मरतबा इस आईसी को उतारूंगा, और इसे उतारने के बाद इसकी जो इनपुट्स की पिन्ने हैं, जो आउटपुट्स की पिन्ने हैं, उनकी शॉर्टेज चेक करूंगा, और उसके बाद देख चलें जी। हमने जो इसका एक नया आईसी लगाया था, वो आईसी उस पर मुझे बड़ा सख्त सा डाउट हो रहा था कि शायद वो ख़राब है, तो मैंने एहतियातन उसे भी निकाल दिया है, और ये मेरे पास वो पड़ा हुआ है। और उसके बाद मैंने एक और आईसी लगाया। तो आईसी लगाने के बाद जब इसकी मैंने पावर चेक की तो ये 0.001 ले रहा था। तो उसके मैंने वीरेज 3 के वोल्टेज यहाँ से चेक किए, ये भी जनरेट नहीं हो रहे थे। फिर मुझे मेरा एक मरतबा डाउट गया कि शायद ये ख़राब है, वो पहले वाला जो मैंने लगाया था वो ठीक है। ये बहुत कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, अगर आपके पास एक आईसी जो है वो ख़राब निकल आता है तो उसके बाद आपको ये मेजर करना बहुत मुश्किल हो जाता है कि भाई इनमें से कौन सा ठीक है, क्योंकि दो आईसी सेम प्रॉब्लम दे रहे थे। अब ये जो तीसरा आईसी था, इसमें जो प्रॉब्लम थी वो सेम नहीं थी, क्योंकि नई प्रॉब्लम आ गई थी। तो इसलिए मुझे डाउट हुआ कि ये ख़राब है। लेकिन जब मैं उतार के एक और आईसी लगाने लगा तो मुझे ऐसे लगा कि नीचे से एक पैड इसके साथ टच नहीं किया, और मैंने वो चेक तो नहीं किया वो कौन सा पैड है, और मुझे ऐसे लगा कि शायद इसकी मेन सप्लाई थी जो 19 वोल्ट से आ रहे थे वो टच नहीं था। आईसी को उतारा, दोबारा से इसे बिठाया, और ऊपर से मैंने ट्विज़र से प्रेस करके रखा, पैड अच्छी तरह से बैठ के। उसके बाद मैंने इसे चेक किया तो मुझे लगा कि ये बोर्ड जो है वो ओके हो गया है। और अभी मैं आपको भी चेक करवाता हूँ ये।
मैं इस पे यहाँ पे थोड़ा सा चले, ठीक है। और इसमें मैंने चेक किया है, इसके अलावा भी कुछ प्रॉब्लम्स यहाँ पे निकली हैं, वो मैं आपको दिखा दूँ। अभी मैंने वीडियो को कंप्लीट करना था और आपको इसका सोल्यूशन बताना था। भाई सोल्यूशन तो इसका यही था कि जो आईसी मैंने लगाया था फर्स्ट टाइम वो ख़राब था, अब जो सेकंड टाइम आईसी लगाया है वो ठीक है। तो इसलिए आईसी जो नए हैं वो भी ख़राब हो सकते हैं, तो इस चीज़ का भी आपने केयर करनी है। और ये तभी आप कर सकते हैं जब आप इसमें कुछ डीपली स्टडी करेंगे। तो अगर आप लैपटॉप रिपेयरिंग का कोर्स करना चाहते हैं तो उसके लिए भी हम वो भी करवा रहे हैं, ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों अवेलेबल हैं। तो यहाँ से इसका मैं डीसी जैक लगा दिया है, ये मैं पावर का बटन लगाता हूँ और इसके बाद यहाँ पे मैं एलवीडीएस केबल लगा देता हूँ और एक ये यूएसबी का जैक लगा देता हूँ क्योंकि ये 2.0 की यूएसबी है। तो अभी मैं इसमें पावर लगाता हूँ और आपको दिखाते हैं कुछ। पावर लगी है और जैसे ही मैंने पावर लगाई है यहाँ पे एक लाइट जो है वो भी ग्लो करने लगी, आपको नज़र आ रही होगी। ये ऑरेंज कलर की, मैं निकाल दूँ तो ये भी ऑफ हो जाती है। दोबारा से लगाता हूँ इसे और अभी वाइट है, ऑरेंज हो गई है। चलें, तो इसका जो पावर बटन है वो मैं प्रेस करता हूँ और जैसे ही मैंने पावर बटन प्रेस किया आप देखेंगे कि शायद यहाँ पे भी कुछ छोटा सा लाइट का इंडिकेटर हो, वो देख, ठीक है। और उसके बाद डीसी पावर सप्लाई पे, तो यहाँ पे कीबोर्ड पे देखिए कि कीबोर्ड पे जो डिस्प्ले है वो आ चुकी, ठीक है। ये इसकी वायर है, ये यूएसबी है। तो इसका लेकिन इसका स्क्रीन पे डिस्प्ले नहीं आया। मैं अभी पावर निकाल देता हूँ क्योंकि इसमें हीट सिंक हवा भी, इसमें स्क्रीन पे जो इसका डिस्प्ले है वो नहीं आया। असल में हुआ क्या है, प्रॉब्लम क्या है इसमें मजीद, जो स्क्रीन पे डिस्प्ले नहीं आ रहा। जैसे ही मैंने नया आईसी लगाया है मदरबोर्ड के ऊपर तो मुझे एक नई प्रॉब्लम फेस करने को मिली। मैंने देखा एक जगह से जो मदरबोर्ड है वो काफ़ी ज़्यादा हीट कर रहा है। अब वो कौन सी प्लेस थी वो भी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। वो थी यूएसबी के पास, यहाँ पे एक 5 लेग का कंपोनेंट लगा हुआ था जो कि काफ़ी हीट हो रहा था, ये देख, ठीक है। तो ये मैंने निकाल दिया, उसके बाद दोबारा चेक किया तो एक इस तरफ 5 लेग का कंपोनेंट था वो काफ़ी हीट कर रहा था। सॉरी, ये पहले ही आ गया, वो भी काफ़ी ज़्यादा हीट कर रहा था। अब मैंने इसे निकाला, निकालने के बाद चेक किया तो मदरबोर्ड का कीबोर्ड पे तो डिस्प्ले आ गया है लेकिन इसकी अपनी स्क्रीन पे डिस्प्ले नहीं आया। अब अपनी स्क्रीन पे डिस्प्ले क्यों नहीं आया, ये कंपोनेंट कौन से थे जो मैंने दो उतारे, इनका क्या काम है, ये तो खैर मैं बाद में पता करूंगा क्योंकि इसका फ़िलहाल एस्टीमेटिक भी अवेलेबल नहीं है और इसे डायग्नोज करना भी थोड़ा सा लिटल बिट मेरे लिए मुश्किल हो गया है। नामुमकिन नहीं है लेकिन मुश्किल ज़रूर है। और मुश्किल एक तरफ से ये भी है कि ये एक दुकानदार का लैपटॉप है और मैंने आपको बताया था कि ये हार्ड ड्राइव चेंज होने के लिए उसने हमसे डीअसेंबल करवा के लेके गया था, लेकिन बाद में जब उसने हार्ड ड्राइव लगाई, मुकम्मल असेंबल किया तो इसका डिस्प्ले ऑफ था और मतलब पावर ही ऑफ हो गई थी। अब चूंकि दुकानदार जो हैं वो हमें इतना मार्जिन देते नहीं हैं, इतने चार्जेस देते नहीं हैं जो इसके होने चाहिए। अभी मैंने जो मदरबोर्ड का चार्ज किया था वो कहा था, मैंने कहा था 15 से 2000 रुपया। मैंने कहा जी जो छोड़ना होगा छोड़ दीजिए और कर दें इसे। तो अभी दो आईसी ख़राब निकल गए हैं, एक आईसी तो इसमें लग गया है, ख़राब है। अगर 5500 का भी आईसी है तो मेरा 10,000 इस पर आ गया। अगर मैं 500 कमाता भी हूँ तो वो तो ठीक था, लेकिन आगे मज़ीद ये बोर्ड जो है वो डैमेज है। तो खैर उनसे दोबारा बात करेंगे, उसके बाद ही इस मदरबोर्ड को फिक्स करेंगे। तो इस वीडियो में जो लर्निंग पॉइंट है वो यही है कि अगर आप कोई आईसी रिप्लेस कर रहे हैं, एक तो आपको यकीन होना चाहिए, पता होना चाहिए कि वो आईसी ही ख़राब है। अगर मैं पहले आईसी पे ही डिपेंड करता कि यार जो मैंने नया आईसी लगाया है वो ठीक होगा, यकीनन कोई पीसीबी में प्रॉब्लम हो गई होगी, तो मैं यहीं खपता रहता और मे भी और ज़्यादा चांसेस भी इसी बात के थे कि मैं मदरबोर्ड को मज़ीद टेम्पर कर देता। तो आईसी को किस तरह से चेक किया जाता है, मैंने यहाँ से शॉर्टेज किस तरह से निकाली है, ये आप कुछ कोर्स वगैरह करेंगे या कुछ सेल्फ लर्निंग पे बहुत ज़्यादा तवज्जो देंगे तभी आपको समझ में आएगा। अगर आप हमारा कोर्स बाय करना चाहते हैं तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सअप स्क्रीन पे आप हमारा नंबर देख सकते हैं। मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़। और जिसका इसका जो कंप्लीट सोल्यूशन था पावर का वो मैंने आपको बता दिया।